हाँ जी, आज हमारे पास HP की एलिट बुक है 830G6। इसमें साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है, जबकि ड्राइवर भी इंस्टॉल है। ये देख रहे होंगे, ये इधर हेडफोन का बता रहा है, हालांकि हेडफोन नहीं लगाया हुआ। इसका मतलब है इसके हेडफोन में कोई मसला है। देखते हैं, ये इधर साउंड पे चलाते हैं। कोई साउंड नहीं आ रही, ठीक है। जबकि अगर इसको हम सेलेक्ट करें यहाँ से राइट क्लिक करके, यहाँ पे बल्कि स्पीकर पे क्लिक करें तो ये निशान आ रहा है एरो का। इस पे क्लिक करें तो यहाँ स्पीकर करेंगे तो फिर ये इसलिए आई कि हमने इधर मैनुअली सेलेक्ट किया, लेकिन प्रॉब्लम है, ये नहीं आना चाहिए, ठीक है। हेडफोन में कोई ना कोई इशू है, वो चेक कराते हैं आपको। शट डाउन करते हैं, हेडफोन की पिन चेक करते हैं। शट डाउन हो गया। ये इधर है पिन, ये पिन रही। इसके अंदर जो है ना, वो ऑडियो जैक वाली पिन टूट चुकी है अंदर। उसको निकालते हैं, फिर बोर्ड खोलते हैं, चेक कराते हैं आपको। हाँ जी, खोल लिया है इसे। ये रहा इसका साउंड जैक। इसको देखते हैं, यहीं से अगर रिमूव हो जाती है किसी सुई के साथ तो ठीक है, नहीं तो फिर बोर्ड भी बाहर निकालना पड़ेगा। ये इधर पिन का रास्ता नहीं है, बोर्ड की पिछली साइड पे सही पिन का रास्ता बनेगा। ये इसलिए खोलना पड़ेगा, बोर्ड बाहर निकालते हैं फिर, ठीक है। उसको निकालना ज़रूरी है। बोर्ड खोलते हैं फिर। हाँ जी, बोर्ड बाहर निकाल लिया है। पिन ये रही, इसको चेक करते हैं। इस साइड से ज़रा आसानी से निकल आएगी पिन। ये आ गई, ठीक हो गया। इसी का मसला था। अब दोबारा बोर्ड फिट करते हैं, फिर चेक कराते हैं। हाँ जी, फिट कर दिए हैं, पिन वगैरह लगा दिए हैं। ये बैटरी लगाते ही चल जी। ये चेक करें अब। इस पे अब सीधा स्पीकर आ रहा है और ऑडियो जैक वाला ऑप्शन नहीं आ रहा, ठीक है। अब सही हो गया और ये साउंड भी आ गई, ठीक हो गया। और ये साउंड वो चला के दिखा देते हैं। Coke Studio Season 9। ठीक है, ओके हो गया, थैंक्स।